चलो तो ऐसा तो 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 करते हिंदी और पंजाबी मिक्स कर दीगे, दीगे। आज इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल थ्री पे अराइवल पे हमने वादा किया था, था, था एक वादा नहीं हमारा एक विजन था कि क्योंकि बहुत पंजाबी जो हैं वो एन आर आई हैं वो हर रोज वैंकुवर जाते हैं टोरंटो जाते हैं लंदन जाते हैं मेलबर्न जाते हैं सिडनी जाते हैं कई बार ऐसी दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है बुजुर्ग हैं, अकेले हैं फ्लाइट मिस हो गई पता नहीं कहाँ जाना है पता नहीं कब जाना है पता नहीं कौन सा होटल दिया है, जब सामान नहीं आया पता नहीं कहाँ लिखवाना है सामान बहुत सी दिक्कतें थी मेरा खुद का भी ऐसा एक्सपीरियंस रहा है जब मैं एज एन आर्टिस्ट आता जाता रहता था एयरपोर्ट पे तो हमको भी लिखवाना पड़ता था सामान नहीं आया जी ब्रिटिश एयरवेज का सामान नहीं आया जी केएलएम का सामान नहीं आया जी लुफ्तानसा का मैं किसी एयरलाइन को कोई आपत्ति नहीं जता रहा हूं कई बार हो जाता है ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਟਰਮੀਨਲ 3 ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਹੈਲਪ ਸੈਂਟਰ ਪੰਜਾਬ ਸਹਾਇਤਾ ਕੇਂਦਰ ਖੋਲਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਕੋ ਅਗਰ ਡਿਪਾਰਚਰ ਤੇ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਤੋ ਆ ਜਾਏ ਟਰਮੀਨਲ 3 ਕੇ ਅਰਾਈਵਲ ਤੇ ਆ ਜਾਏ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹੈਲਪ ਸੈਂਟਰ ਹੈ दो अफसरों की ड्यूटी लगाई है कंप्यूटर लगे हुए हैं दो इनोवा गाड़ियां हमने स्पेशली यहाँ पे रखी हुई हैं क्या पता किसी का सामान ना आए क्या पता किसी के रात बितानी पड़े हाउ होटल नहीं मिल रहा ये वो होटल भी छोड़ के आ सकते हैं अदर अदरवाइज कोई ऐसी दिक्कत है तो पंजाब भवन में हम स्पेशल अरेंजमेंट करके उनका पंजाब भवन में रहने का इंतजाम कर सकते हैं अगले दिन उनको उनकी जो फ्लाइट है आगे वाली उसमें हम उसका प्रबंध करवा सकते तो पंजाब पहला स्टेट है जिसने इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल थ्री के अराइवल पर यह इंतजाम किया है श्रुति एक नंबर बता दो हम एक नंबर बताने जा रहे हैं आपको कि जिसपे फोन करके कोई भी दिक्कत हो आप आराम से हमारे पास आ जाइएगा बाकी काम हमारा हेल्प सेंटर का नंबर है जीरो वन वन सिक्स वन टू थ्री टू वन एट टूट जीरो वन वन सिक्स वन टू थ्री टू वन एट टू इसको पंजाबी में मैं बोल देता हूँ जीरो वन वन तो दिल्ली का ही है कोड है 612 32182 612 32182 ਇਹ ਨੰਬਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰੋ ਸਾਹਮਣੇ ਪੰਜਾਬ ਹੈਲਪ ਸੈਂਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਊਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੋਈ

दुखदायक बात है कि एक ओलंपिक का एक गोल्ड मेडल जैसे हाथ हमारा बढ़ गया था लेकिन छीन लिया गया तो उसके कोच ने एक बात बताई उसके ताऊ भी हैं वो कोच भी कि अगर बेट तो पहले भी कर लेते हैं जो ऑफिशियल बेट होता है उससे पहले भी बेट होता है प्लेयर्स के पास अपनी वेइंग मशीन होती है अगर ऐसा था तो उसके बाल भी काट सकते थे 200 ग्राम के तो उसके बाल भी थे 100 ग्राम का तो चक्कर है ना उसके बाल काट सकते थे किसी ने ध्यान नहीं दिया पता नहीं क्या करने गए हैं हमारे कोच हमारे फिजियोथेरापिस्ट और हम गोल्ड मेडल से वंचित रह गए मैं इस मामले में फोकट चैंपियन है और चैंपियन रहेगी इसमें उसकी कोई गलती नहीं है जो सराउंडिंग स्टाफ है उसमें से आप जांच कर लो दिल्ली पुलिस हमारे हाथ में नहीं है लेकिन हमारे पास ये मैसेज बहुत है कि दिल्ली आने वाली दिया दडियां ने ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਮਸੀਡੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦਿੱਕਤ ਦੂਰ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਹੈਲਪ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿਹੜੀ ਬੱਸ ਕਦੋਂ ਲੈਣੀ ਹੈ ਕਿੱਥੋਂ ਚੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿੱਲੀ 에ਰਪੋਰਟ ਤੇ ਆ ਕੇ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਨਾ ਹੋ